What's up, guys? We have reached Kasol. First thing that everybody thinks about after reaching Kasol is what next? So you guys have reached Kasol, but then what do you do next is the main question which comes to everybody's mind. So let me just quickly walk you through what all things are available here, what all activities and what all treks are available here. The Kasol is basically the center point here. You can go to a lot of treks from here. So like one trek starts right from there. There's a trek called Chalal. So it's almost 3 to 4 kilometers trek from Kasol. And वहाँ पे भी थोड़ा अच्छे सीन्स हैं, अच्छे गेस्ट हाउस हैं, होम स्टेज हैं, जिनको बहुत ज़्यादा ट्रैक करने में अच्छा नहीं लगता है वो लोग छलाल ऑफ कर सकते हैं. बट देन इफ यू वांट टू गो एनी फर्दर फ्रॉम देयर, देन छलाल के ऊपर एक ट्रैक आती है विच इज़ कॉल्ड रसौल. रसौल में रसौल इज काइंड ऑफ एट इक्विवेलेंट हाइट ऑफ मलाना. एंड ऑल्सो एक बैच है मलाना के माउंटेन्स का. सो इफ़ यू गो फ्रॉम रसौल और इफ़ यू गो फ्रॉम मलाना, तो उस ट्रैक पे आप ऊपर जाके पीछे बैक ट्रैक करके आप उस लोकेशन पे जा सकते हैं. सेकेंडली यहाँ पे एक बहुत ही रिलीजियस स्पॉट है विच इज़ कॉल्ड मणिकरण, विच इज़ ऑलमोस्ट 2 to 3 kilometers फ्रॉम हेयर. एंड बहुत ही माना हुआ गुरुद्वारा है मणिकरण. गुरुद्वारा से ऊपर जाके आप बरशैनी पे जाते हैं. सो बरशैनी इज ऑलमोस्ट 18 kilometers फ्रॉम कसौल. एंड वंस यू रीच बरशैनी, तो बरशैनी से आप नीचे जाके खीर गंगा की ट्रैक भी कर सकते हैं, जो आई वुड एक्चुअली रिकमेंड यू गाइस डू दैट, बिकॉज मैंने वो दो बार ही करी है एंड द एक्सपीरियंस वॉज रियली ग्रेट. दैट इज of almost 5 to 6 hours of trek. Another record trek hai which is for Bunbuni. Basically Kheer Ganga is a starting point for Pin Parvati trek as well, which is a multi day trek. Aur usme actually bahut sare cheeze chahiye hoti hain, aapko bahut properly pack karna hota hai, wahan pe kuch bhi nahi hota hai. So then wo thode export level ki treks mein consider hota hai. And then also Barshaini se niche jaake you have 3 gaons over there which is called Kalga, Tulga and Pulga. All the 3 gaons are actually really great. Main is trip mein aap log ko wahan leke jaunga, aapko dikhaunga thoda kya scenes hai wahan pe. But then I would really recommend you to go there as well because it's really beautiful. And the distance between Kalga, Tulga and Pulga is almost 45 minutes trek from each gaon, so it's not that a big of a deal. I highly recommend you to take your trekking bags and trekking gears with you. And also the must have option there is trekking shoes, kyunki trekking shoes ke bina aap log nahi ja sakte ho. Bahut difficult ho jata hai wahan pe trek karna. And then Barshaini se hi upar jaake there is a 2 kilometer path for Tosh. And Tosh is one of the most beautiful places to visit here. I've been there 7 times, actually 8 times, and this is my 9th trip here. So yeah, so main to actually aapko recommend karunga, because every time I come here I actually make sure that I visit Tosh. Tosh ke upar bhi ek aur trek hai which is for Kutla. And कोटला का भी ये सीन है कि आप जितना क्लाइंब कर सकते हो वहाँ कर लो. एंड देन उसके बाद एक कोटला टेंपल आता है. एंड वंस यू रीच देयर यू विल एक्चुअली रियलाइज कि ठीक है कोटला शुरू हो गया. एंड इफ आई टॉक अबाउट द वर्ड कोटला, सो कोटला बेसिकली इज़ द लास्ट विलेज ऑफ एनी प्लेस. सो इट्स काइंड ऑफ अ स्लैंग, बट देन ऑल्सो इट्स द नेम ऑफ दैट विलेज. सो या दैट इज़ देयर. एंड देन हम लोग तो बेसिकली कोटला के ऊपर भी 19 किलोमीटर ऊपर ट्रैक करके जा चुके हैं लास्ट ईयर्स में. बट ये अच्छा था. सो यार पीछे जो आप मेरी एक शॉप देख रहे हैं वो यहाँ का मेन टैक्सी स्टैंड है. अगर आपको कहीं से भी जाना है और आप लोग बस के थ्रू आ रहे हो और आपका अपना कोई कन्वेंस नहीं है, तो दिस इज़ द ओनली स्पॉट जहाँ से आप अपनी कैब बुक कर सकते हैं. एंड ऑल्सो वन क्विक टिप, अगर आप लोग यहाँ पे मांडवली करने की कोशिश कर रहे हैं, इफ़ मोर यू नो हैव सम बेटर प्राइस, तो उसके कोई ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एक ही यूनियन है
और यहाँ पे प्राइजेस फिक्स्ड हैं। सो आई वुड हाईली रिकमेंड यू कि आप जहाँ पे जाके मांडवली करके अपना टाइम वेस्ट ना करें। एंड ऑल्सो दिस इज द फेमस कसौल ब्रिज। दिस राइट हेयर इज पार्वती रिवर। We took almost 14 hours from Delhi to reach here and we were quite tired because we couldn't sleep for even a minute. But feeling अच्छी है, यहाँ आके हमेशा ही अच्छा लगता है। And अभी हम लोग मून इन शाइन कैफे में जाके खा रहे हैं। And this is one of the favorite places जहाँ पर मैं आके chill मारता हूँ और खाता हूँ। इसके अलावा there is one more cafe called Jim Morrison Cafe। अगर हम लोग को time मिला तो हम आपको दिखाएंगे। बट देन अभी मैं जा रहा हूँ ऑर्डर मारने क्योंकि मुझे बहुत भूख लगी है। तो बच्चा है। अरे इनका फोटो शूट कर दे भाई, बढ़िया फोटो कैमरे छुप रहा है वो। दे चकल के छुपा रहा है, क्या हो गया? बंद कर, चल स्टार्ट तो कर इसको। अब जा भाई आपको। अरे उसे लग रहा है हम बोल रहे हैं। ये मस्त